भाई साहब अगर आपको अभी तक ये नहीं पता तो क्या कर रहे हैं यार, तू मजाक है तो क्या? भाई ये देखो, मूवीज यानी कि फिल्मों में लड़ाई के दौरान बोन क्रैकिंग यानी कि हड्डियां टूटने की आवाज कुछ इस तरीके से रिकॉर्ड किया जाता है। ऐसे ही भाई मूवीज में घोड़े के दौड़ने की आवाज कुछ इस तरीके से रिकॉर्ड किया जाता है। भाई ये तो कुछ भी नहीं है। मूवीज में जो ज़ॉम्बीज़ के काटने की आवाज होती है उसको भाई ये ऐसे रिकॉर्ड किया जाता है। और भाई ये तो आप लोग बिल्कुल यकीन नहीं करोगे, मूवीज में लेजर गन फाइट के साउंड इफेक्ट को कुछ इस तरीके से रिकॉर्ड किया जाता है।